जी मैं ही प्राची की मम्मी हूँ। जी आपकी बेटी ने बहुत ज्यादा 1 मिनट लिप ग्लॉस लगा लूँ? जी बोलिए। आपके लिए मेरी बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी या फिर लिप ग्लॉस? आपकी बात मैं ये बोलने की कोशिश कर रही हूँ कि आपकी बेटी बहुत ज्यादा मारपीट करती है। है, मारती है या मार खाती है? मारती है। तो ठीक है। अगर ऐसे ही आपकी डॉटर का बिहेवियर रहा तो हमें स्ट्रिक्ट एक्शन लेने पड़ेंगे। यस प्लीज, आप ना प्राची को 1 वीक के लिए रेस्ट्रिकेट कर दीजिए। हमें ना मनाली वोकेशन पे जाना है। और नंबर भी बहुत ज्यादा कम आते हैं इसके टेस्ट में। ट्यूशन की टेस्ट में तो बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं इसके। अच्छा, पर कैसे? क्योंकि वहाँ पे आप जैसे टीचर्स नहीं होते ना, इसलिए। तो फिर मैं इसका नाम काट देती तो हूँ। दे दीजिए टीसी, मैं लेके चली जाती हूँ।